हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo T2 Pro एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो आपको सबसे पहले तो करना ये है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला जो पावर बटन होता है, इसे आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, इसे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की जो समस्याएँ हैं वो दूर हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है? अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का ये जो ब्लूटूथ होता है, अगर ये किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो आपके फ़ोन में से स्पीकर की साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपका ब्लूटूथ अगर दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड है तो इसे आपको बंद कर देना है। ठीक है? और ये भी आपको चेक करना है कि आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट होगा तो भी आपके फ़ोन से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको साइलेंट मोड को बंद कर देना है। ठीक है? और ये भी चेक करना है कि आपके फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड है, ये अगर आपका चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। ठीक है? ये जो 2-3 सेटिंग मैंने आपको बताई है, इनमें से कोई सी भी सेटिंग अगर चालू रहती है ना, तो हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती। तो इन सेटिंग्स को आपको बंद रखना है, आपको इन्हें तभी चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी अदर टाइम आपको इसे बंद करके रखना है। ठीक है? अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने ना फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है ना, वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम अपडेट का, इसे आपको टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है? अब आपको अगला काम ये करना है, देखिए आपके फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, आपको अपने फ़ोन को स्पीकर को हल्के हाथों से साफ़ करना है, क्योंकि देखिए उसे जो है ना उसमें जो है थोड़ी बहुत धूल-मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण भी स्पीकर की साउंड में प्रॉब्लम आती है। ठीक है? तो आपको जो है किसी ब्रश से जो है ना हल्के हाथों से साफ़ कर लेना है। ठीक है? और ब्रश भी स्मूथ होना चाहिए, ठीक है ना? सॉफ्ट होना चाहिए। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। ठीक है? अब दोस्तों सबसे आखिरी प्रोसेस आपको करना ये है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट कर देना है। ठीक है? देखिए दोस्तों, आपको अपने फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ बिल्कुल नहीं करना है। ठीक है? फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको जो है ना सबसे नीचे आपको सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है? इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए, सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, तो आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है? देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने सॉल्यूशन आपको बताए हैं, वो सारे के सारे मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है?